खड़ा हो जाऊं मैं पानी? आप कह रहे हैं ना व्हाइट बोर्ड चाहिए होगा, हाँ वो बात भी चाहिए बात ही सही होता ही है कि जब इंस्ट्रक्टर खड़े होकर पढ़ाते हैं ना तो हम फिर वो कैमरा उसका खड़ा करके उस हिसाब से सेट करते हैं कि खड़ा होकर मुंह का वो होकर ही पड़ा है, अगर वो बैठ कर पढ़ाते हैं तो कैमरा फिर बैठने के हिसाब से हम यूज करते हैं। मुझे तो अच्छा बैठ खड़े होकर ही पढ़ने क्योंकि क्लास को मोड रखूँ। ठीक है मैम, उस हिसाब से मस्जिद में जुड़ा जो याद है सैफुल्लाह के साथ उत्तराधिकार था, देख करते हैं इंशाल्लाह। अब जैसे हम थोड़ा देर हो गया है الحمد لله إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أيها الإخوة في الله والأخوات، نحمد الله سبحانه وتعالى ونشكره على هذه اللقاءات المباركات التي نتمنى وندعو الله عز وجل أن تستمر وتبقى معكم هذه الاجتماعات الخيرية التي لا نجتمع فيها إلا لله وبالله ومع الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحيي بها قلوبنا ويسدد بها خطانا ويوفقنا للخير حيثما سرنا. موضوعنا اليوم بإذن الله عز وجل الذي سندندن حولها حول حياة القلب، وبإذن الله عز وجل سيكون في النقاط التالية. النقطة الأولى، ماذا نعني بحياة القلب؟ والنقطة الثانية، أهمية هذا العضو العظيم المسمى بالقلب، والنقطة الثالثة، تغافل الأمة عن حياة القلب، والنقطة الرابعة، أمراض القلوب، والخامسة، أقسام القلوب، والنقطة الأخيرة، دواء وعلاج للقلب بإذن الله عز وجل. وبدون أي تأخير نشرع في موضوعنا بإذن الله عز وجل.
طيب كلكم تجدون الكتاب العربية؟ الإخوة هؤلاء يحسنون العربية ولا؟ هؤلاء أعاجم. لا بأس، سيتعلمون. طيب شيخ عبد الرافع كيف حالك؟ الحمد لله لك بڑا شکر ہے جس نے ہمیں یہاں پہ جمع کیا اور یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ ہمارا یہاں پر جمع ہونا صرف اللہ کے لیے اللہ کی وجہ سے اور اللہ کی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا یہاں پر جمع ہونا اس کو بابرکت بنائے اور اس کو ہمیشہ رکھے الحمدللہ آج ہم جس موضوع پر بات کرنے چلیں وہ آپ کے انگلش میں لکھا ہے جو آپ نے کیا ہے حیات سوری یہ مٹتا نہیں ہے شیخ حیات پرمننٹ دے دیے شیخ یہ بھی پرمننٹ ہے یہ بھی پرمننٹ ہے یہ والے دے دو طیب حیات القلب ہم اس موضوع کے متعلق چند ایک گزارشات پیش کریں گے جب ہم حیات قلب کے بارے میں بات کرتے ہیں سب سے پہلا نقطہ لکھوں گا کم بولوں گا زیادہ ٹھیک ہے تو آپ زیادہ لکھیے گا میں زیادہ بولوں کیا خیال ہے ٹھیک ہے حیات قلب کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم ان نقطوں سے ان پہلوؤں سے یا ان پہلوؤں کے ساتھ ہم اپنے گفتگو کو جاری رکھیں گے پہلا نقطہ جب ہم حیات قلب کی بات کرتے ہیں تو حیات قلب سے کیا مراد ہے کیا معنی ہے حیات قلب دوسرا نقطہ جس کے متعلق ہم گفتگو کریں گے قلب کی اہمیت تیسرا نقطہ جس کے متعلق ہم گفتگو کریں گے کہ امت کا اس قلب سے غفلت اور اس کو اہمیت نہ دینا اور اس کے کیا نقصانات ہمارے سامنے آتے ہیں ٹھیک ہے اس کے بعد ہم بات کریں گے قلب کی اقسام ٹھیک ہے پھر اس کے بعد ہم بات کریں گے قلب کے امراض اور آخری نقطہ جس کے متعلق ہم گفتگو کریں گے وہ دوائے قلب یعنی علاج جس کا دل بیمار ہے یا مردہ ہے تو اس کا علاج کیا ہے ہم کیسے اس کا علاج کر سکیں گے ٹھیک ہے اور انشاءاللہ تعالی اس کے بعد ہم آپ کو خلاصے دیں گے جب ہم حیات کی بات کرتے ہیں لفظ حیات کا معنی ہے زندگی حیات کا معنی کیا ہے زندگی اور قلب کا معنی ہے دل تو حیات قلب کی کیا مراد ہوا دل کی زندگی مطلب اس ٹاپک سے معلوم ہوتا ہے کہ حیات کا ضد کیا ہے مردہ تو یا تو آپ کا دل زندہ ہے یا آپ کا دل مردہ ہے حیات قلب کے متعلق جب آپ کا دل زندہ ہے تو آپ کے کارنامے آپ کے کارکردگی آپ کو جو کام کریں گے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہوں گے اور جب آپ کا دل مردہ ہے تب بھی جو کچھ آپ کریں گے وہ بالکل الگ ہوگا آپ جب حیات کی بات کرتے ہیں کسی چیز کا حیات اور زندہ ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس مقصد کے لیے وہ چیز بنائی گئی ہے وہ پورا اس سر خدمت سر انجام دے رہا ہے ٹھیک ہے آپ کا نام کیا ہے مزمل بھائی مزمل بھائی چشمہ اٹھا لیں نظر آ رہا ہے آپ کو تھوڑا بہت اچھا کیا لکھا ہے آپ کا نام لکھا ہے بہت مشکل سے آپ دیکھ رہے ہیں تکلف ہے نا اس کا مطلب ہے کہ آپ کی آنکھیں صحیح نہیں ہیں ٹھیک ہے آپ کی آنکھیں صحیح کیوں نہیں ہے کوئی وجہ تو ہوگی نا جب صحیح دیکھنے کے لیے آپ نے کیا لگا دیا لگا لیجیے اگر آپ کی آنکھیں مردہ ہوتی
तो आप बिल्कुल नहीं देख पाते। बिल्कुल यही इसी तरह जिसका दिल बीमार है वो हल्का फुल्का चल रहा है, और जिसका दिल मुर्दा है वो पड़ा हुआ है। हम देखेंगे कि क्या क्या अलामत है दिल मुर्दा और जिंदा होने की। तो हयात, हयात कल्ब का माना है कि जिस मकसद के लिए रब ताला ने दिल को बनाया है वो दिल वो खिदमत सर अंजाम नहीं दे रहा है, वो काम नहीं कर रहा है जिसके लिए अल्लाह ने उसको बनाया है। रब ताला के इरशाद ग्रामी सूरह आराफ में وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ। अल्लाह ताला ने फरमाया कि बहुत सारे लोग हमने ऐसे बनाए हैं कि वो अपने कारनामों की वजह से, करतूतों की वजह से वो जहन्नम के मुस्तहिक है। वजह क्या है? लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा, उनके पास दिल तो है लेकिन वो समझते ही नहीं। वलहुम आयुनुन ला युबसिरून बिहा, आंखें हैं देखते नहीं है। वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा, वो कान तो रखते हैं लेकिन सुनते नहीं। कान के होने के बावजूद वो बहरे हैं, जबान के होने के बावजूद वो गूंगा है, आंखों के बावजूद होने के बावजूद वो अंधे हैं। क्या मतलब है इसका? क्या मतलब है? कौन बता सकता है? दिल पर मोहर है। दिल पर मोहर है, एक जंग लगा हुआ है, जंग लगा हुआ है, वो लगना चाहते नहीं, वो सुनना चाहते ही नहीं है, दिल काला है, दिल काला है, हक की बात नहीं सुनते, गफलत में जी इल्म हासिल नहीं करते। अब दो चीजें हैं, मैं आपको ये बताता चलूं। आपने सुना है जिसको लफ्ज रूहानी कहते हैं और जिस्मानी, आपके जितने भी आज़ा आपके जिस्म पर उसके दो जिम्मेदारी है, एक जिम्मेदारी जिस्मानी है, जिम्मेदारी रूहानी है। एक साइड पर आपकी आंखें बिल्कुल सही, आप देख रहे हैं, मैंने चश्मा नहीं लगाया हुआ भाई, मैं अल्हम्दुलिल्लाह सही देखता हूँ, लेकिन पता नहीं, ना जाने, अल्लाह खैर करे, ना जाने जिस्मानी तौर पर मेरी आंखें बिल्कुल सही है लेकिन पता नहीं रूहानी तौर पर मेरी आंखें सही काम कर रहे हैं या नहीं। ये आपके जो कान है इसके दो खिदमत सर अंजाम देना है इन्होंने, एक जिस्मानी जिसका मतलब ये है इसने आप जो भी आवाज आपके इर्द गिर्द गूंज रही है उसने सुनना है, वो बुरा अच्छा जैसे भी, ये उसका जिस्मानी जिम्मेदारी है। रूहानी जिम्मेदारी क्या? इसने एक और आवाज सुननी है, अपना जाने हमारे कान वो आवाज सुनती है या नहीं। आप लोगों को समझ में आ रही बात? अगर आपके आपका आपकी आजाए कान आंख दिल पैर हाथ जिस्मानी तौर पर खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ज्यादातर जो है रूहानी तौर पर ये अपने खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं कि नहीं। अगर ये रूहानी तौर पर अपने खिदमत सर अंजाम नहीं दे रहे हैं तो या तो ये मुर्दा है या तो बीमार है, फिर इसको क्या चाहिए? इलाज। इलाज के लिए आपने कहाँ जाना है? रूहानी तौर पर आप जो है ये क्या नाम है आपके हॉस्पिटल का? आलमगीर हॉस्पिटल या आगा खान नहीं जाना है भाई। पता चला कि आप चले गए आगा खान, डॉक्टर साहब को कह रहे हैं भाई मेरे दिल जो है रूहानी तौर पर बीमार है, वो दो थप्पड़ दे के भगा दे वाले जो भाई किसी पीर के पास जाके इलाज करो। तो हयात कल्ब के मुतालिक जब हम बात करते हैं जिस्मानी तौर पर नहीं रूहानी तौर पर, हयात कल्ब के मुतालिक जब हम बात करते हैं हम ये कहना चाह रहे हैं भाई कि जिस मकसद के लिए दिल अल्लाह ने अल्लाह ताला ने आपको दिया है
क्या ये दिल वो काम कर रहा है या नहीं। अगर नहीं कर रहा तो भाई जान ले, मान ले मुर्दा है या बीमार है और इसको इलाज की जरूरत है। ये पॉइंट समझ में आ गया। ये हो गई लफ्ज हयात। शुक्र सब दूसरा पॉइंट हम आता है कल्ब। कल्ब के लफ्ज अरबी, ये लफ्ज अरबी है जो तीन हर्फ से बने हुए, काफ लाम और बा। قلب يقلب تقليبا شیخ اجازت دیں گے اگر میں اس کو گرا دوں؟ مسئلہ تو نہیں ہے یا اس کا معنی قلب کے، یہ جو میں نے کیا ہے اس کو قلب کہتے ہیں۔ ایک چیز سیدھی ہو اور اس کو پورا کیا کریں، الٹا دے۔ کسی چیز کو الٹانے کا نام قلب ہے۔ جو اوپر ہو اس کو نیچے کرے اور نیچے جو نیچے ہو اس کو اوپر کرنے کا نام ہے۔ وما سمي القلب الا لكثره تقلبه، قلب کو اس لیے قلب کہا جاتا ہے کہ یہ ہر وقت بدلتا رہتا ہے۔ کل جو مومن تھا وہ آج کافر ہے، نعوذ باللہ۔ کل جو کافر تھا آج وہ مومن ہے۔ جو کل بے نمازی تھا وہ آج نمازی ہے۔ جو کل مشرک تھا وہ آج موحد ہے۔ جو نیک تھا وہ آج بد ہے۔ یہ اس کا معنی قلب۔ اب کثرت تقلب کی وجہ سے، کیونکہ بہت زیادہ چینج ہوتا ہے، ہر لمحے میں یہ چینج ہوتا رہتا ہے، اب انسان کی ذمہ داری ہے کہ اس کا خیال رکھے، اس کا دیکھ بھال کرے کہیں تبدیل تو نہیں ہو رہا، یہ پٹری سے ہٹ تو نہیں رہا۔ اگر پٹری سے ہٹ رہا ہے اس کو سیدھا کرے، ورنہ پھر بگاڑ پیدا ہو جائے گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کثرت سے یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ یا اللہ دلوں کو تو چینج کرنے والا ہے، تو دلوں میں تبدیلی لانے والا ہے، یا اللہ میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ اس لیے اس کو قلب کہا جاتا ہے۔ یہ بھی سمجھ میں آ گیا۔ دوسرا ایک پوائنٹ پہ چلے، کوشش کریں گے بھائی میں خطبے میں نہیں ہوں، ٹھیک ہے، کوشش کیجئے گا کہ میں خطبے میں نہیں ہے، یہاں پر آپ کو بات کرنے کی اجازت ہے، اور میں کوئی نئی بات نہیں کرنے والا آپ سے، یہ صرف فذکر فإن الذکرۃ تنفع المؤمنین کے نقطے سے آپ سے انشاءاللہ آپ سے شیئر ہو گئے ساری باتیں، سب چیزیں آپ جانتے ہیں، بس ایک دوسرے کو یاد دہانی کرا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ حیات قلب، اب موضوع کے حساب سے آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ ہم کس چیز کے بارے میں بات کریں گے، حیات قلب۔ اس موضوع سے پتہ چلتا ہے بھائی شیخ صاحب تو آپ، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا اندازہ ہے کہ ہم لوگ سب کے دل مردہ ہیں؟ کیا ہم سب کے دل مردہ ہیں یا ہم سب کے دل مریض ہیں؟ نہیں، ضروری نہیں ہے، ضروری نہیں ہے، اور ہو بھی سکتا ہے، ضروری نہیں ہے اور ہو بھی سکتا ہے، اللہ کرے نہ ہو ایسا، ٹھیک ہے۔ دوسرا پوائنٹ جس کے متعلق ہم بات کرنے چلے ہیں، اہمیت القلب، اس دل کی کیا اہمیت ہے۔ میں ایک دو تین ساتھیوں سے، ایک ادھر سے، ایک ادھر سے، اور ایک اس کونے سے، یہاں سے کوئی ایک آدھ اٹھائے جو میرے سوال کا جواب دے گا۔ آپ دیں گے، آپ کے جسم میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ جسمانی طور پر کون سی چیز ہے جس کو آپ بہت اہمیت دیتے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں بھائی، آپ کے جسم میں 360 اعضا ہے، ٹھیک ہے، 360 میں سے آپ ایک ایسی چیز بتائیں جس کو آپ بہت اہمیت دیتے ہیں۔ ہارٹ اگر مر گیا تو مر جاؤں گا نا، ٹھیک ہے جی، آپ کا جواب آ گیا۔ اس سائڈ پر کون دے گا؟ آپ دیجیے،
आप क्या समझते हैं? दिल ही है। आप भी दिल समझते हैं? अच्छा जी, आप बताएं। लोग तवज्जो देते हैं अपने चेहरे पर, जो लोगों को नजर आता है, लेकिन जो दिल है, जो अल्लाह को नजर आता है, उस पे तवज्जो नहीं करता। ठीक है, चलो आप लोगों को पढ़ाना तो मेरे लिए आसान हो जाएगा भाई। तो जिंदगी में जिस चीज को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज्यादा अहमियत दी है वो दिल है। सही मुस्लिम की रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अला व इन फिल जसद मुदगा इदा सलहत सलहल जसद कुल्लु व इदा फसदत फसदल जसद कुल्लु अला व हियल कल्ब। कहा खबरदार, अला व इन फिल जसद मुदगा, आपके जिस्म में एक लोथड़ा है। लोथड़ा का मतलब क्या है? गोश्त का टुकड़ा। मैं पूछ इसलिए रहा हूँ, कुछ अल्फाज ऐसे हैं कि जो हम आदि है उसके, लेकिन उसकी हकीकत से आगाह नहीं होते, वो हाँ में हाँ मिलाते हुए जाते हैं, तो बाद में पता चल जाए भाई, पूछते भाई जुलेखा औरत थी या मर्द। पूरी रात किस्सा कहानी सुनते रहे, सुबह पूछे यार ये बताओ या जुलेखा औरत थी या। तो इसलिए मैं पूछूंगा, ठीक है, बुरा मत जानिएगा। जिस्म में एक लोथड़ा है, फ्लैश है, गोश्त है, अगर वो सुधर जाए तो पूरा जिस्म सुधर जाता है। वह इधा फसदत, और अगर वो बिगड़ जाए, फसदल जसद कुल्लो, पूरा जिस्म जो है वो बिगड़ जाता है। आपने कहा खबरदार, अला वही अल-क़ल्ब। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया करते थे, अल-क़ल्ब मलिकुल बदन, अल-क़ल्ब मलिकुल बदन, दिल जो है वो जिस्म का बादशाह है। इदा ताब अल मलिक ताब अल जुनूद, सॉरी, अल क़ल्ब मलिक अल बदन वल अअज़ा जुनूदहु, जो दिल है वो जिस्म का क्या है? बादशाह है। वल अअज़ा जुनूदहु, ये जो हमारे आज़ा है 360 जो आज़ा है, ये उसके रईया है। क्या बोलते हैं? जुनूद, जेश, फौज है। इदा ताब अल मलिक ताब अल जुनूद, अगर बादशाह सही है, सुधरा हुआ है, तो फौज सुधरे हुए। व इदा खबूथ अल मलिक, अगर बादशाह खबीफ है, लफ्ज खबीफ इस्तेमाल किया है, लफ्ज खबीफ का माने क्या है? सर बुरा ही नहीं, नापाक, खबासत, गलाजत, गंदी, गंदगी या कोई भी। इदा खबूथ अल मलिक, अगर बादशाह गलीज है, खबीस है, नजिस है, खबूथ अल जुनूद, तो सारी फौज भी गंदी है। ठीक है, इससे मालूम होता है कि अगर आपने अपनी जिंदगी को सुधारना है, अच्छा पहनिए कोई मसला नहीं, अच्छा खाइए कोई मसला नहीं, लेकिन खाने पीने पहनने से पहले, सोने से पहले किस चीज का ख्याल रखना है? बादशाह का। अच्छा जी, हमारे यहाँ जो है दुनिया का रिवाज है, दुनिया का सुन्नत है, हम फौज का बड़ा ख्याल करते हैं और बादशाह को जो है पांव तले रोने हुए। बात समझ रहे? बादशाह कौन है? दिल। और फौज कौन है? हमारे आजा, हाथ पैर, बाल माशाल्लाह अच्छे कटवाते हैं, जो गलत नहीं है। इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, कपड़े हम बहुत अच्छे पहनते हैं माशाल्लाह, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, घर हम अच्छे बनाते हैं, कोई बात नहीं बनाइए, बेहतरीन बिस्तरों पे सोते हैं, मसला नहीं है, बिल्कुल सोइए, लेकिन ये जानिए कि बादशाह के साथ तो बना लो, बादशाह से तुम्हारी नहीं बनी हुई है और तुम फौज के पीछे लगे उनको सही करने के लिए, जिस दिन बादशाह ने फैसला कर दिया तो फिर हो गया क्या तुम्हारे साथ? बात समझ में आ रही है? तो सबसे ज्यादा जिस चीज की हमें अहमियत लायक होनी चाहिए और खौफ ज्यादा होना चाहिए वो हमारे बादशाह का, कि बादशाह अगर बिगड़ गया तो फौज और रईया सब बिगड़ जाएंगे और फैसले फिर गलत ही होंगे, अच्छा नहीं हो सकता।
कल परसों में देख रहा था खबरों में 20 पेट्रोल 20 रुपए इजाफा हुआ तो लोग क्या क्या कुछ कह रहे हैं भाई। याद रखियो अगर जिस्म के साथ आपने ये बदतमीजी की कि बादशाह का ख्याल नहीं रखा तो जिस्म का पेट्रोल में 50 का इजाफा होगा, फिर आपको सुकून कहीं नहीं मिलेगा। इदा ताब अल मलिक ताब अल जुनूद व इदा खबथ अल मलिक खबथ अल जुनूद। यह है दिल की अहमियत। अगर दिल मुर्दा हो जाए तो आपके हलाकत के रास्ते बिल्कुल हमवार हो गए और खुल गए। दिल दुरुस्त हुए तो फिर आपके खैर और बरकात के रास्ते खुल गए। अच्छा जी, ठीक है, 360 नहीं है, जोड़ जॉइंट से, ठीक है 360 कर लें, कम कर लें, कोई बात नहीं। मकसद मेरा यही था कि आपके जिस्म के एक एक हिस्सा, एक से ज़ायदी है, ठीक है, उन हिस्सों में से सबसे ज्यादा किस चीज की अहमियत आपके नजर में। फिर हम आते हैं, सॉरी भाई, पहले हम इससे पहले कि हम आगे चलें, ये पांच चीजों को आप समझिए, पांच चीजें जिसको आप अपने पल्ले बांध लें। पहली चीज अल बदन, दूसरी चीज अर रूह, तीसरी चीज अन नफ्स, चौथी चीज अल अक्ल, पांचवी चीज अल कल्ब। ये पांच चीजें अगर आप समझ लेते हैं और एक दूसरे के साथ इनका जो ताल्लुक और इर्तिबात है इसको समझने के बाद फिर हम अपने असल मौजू की तरफ आएंगे। अल बदन, उर्दू में मेरे ख्याल से इसका नाम जिस्म है। जब हम अलबदन के मुतालिक बात करते हैं, जिस्म के मुतालिक बात करते हैं, ये आपका जो स्क्रूटन है, हाथ है, दिमाग है, पांव है, ये पुतला जो है आपका, हम उसकी बात कर रहे होते हैं। इस जिस्म के अच्छे बड़े मोटे ब्यूटीफुल होने से या बद होने से आपको कोई जन्नत या जहन्नम नहीं मिलने वाला। किसी को अल्लाह ताला जहन्नम में नहीं डालेंगे इस बिना पर कि भाई बहुत पतला था, और किसी को अल्लाह ताला कभी जन्नत नहीं देंगे कि भाई वो बहुत, ठीक है, ये बात क्लियर है। और कुरान में अल्लाह ताला ने कहीं भी जिस्म की तारीफ नहीं की, महज जिस्म की अल्लाह ताला ने की तारीफ नहीं की कि आपके जिस्म बहुत बड़ा है तो अल्लाह ताला की आपकी तारीफ हो रही जी, नहीं, बल्कि देखा जाए तो सहाबाए कराम मुमी तौर पर पतले हुआ करते थे। आपने सुना होगा अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में, वो आप चढ़े दरख्त पे और पीछे सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम उनके साथ थे, उनके आपस में उनकी जिंदगी थी जैसे हम जिंदा जैसे हम जिंदगी गुजारते हैं साथ की, और वो आपस में मजाक भी क्या करते थे। अब जो सहाबा पीछे रह गए थे वो हंसने लगे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देखा कि वो हंस रहे, आपने बोला कि अब मिन दिक्कत सकई तदहकून, तुम लोग इसके पिंडली के पतले होने से हंस रहे हो ना। बोला हाँ या रसूलल्लाह, देखो तो यार इतना पतला तो है ये। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला इन्ना लसाकही अथक़ला फिल मीज़ान मिन जबल उहद, इसकी पिंडली पर जिसकी पिंडली पर तुम लोग हंस रहे हो ये मीज़ान में उहद पहाड़ से भी ज्यादा भारी है।
तो जिस्म के पतले या मोटे होने से, प्यारे होने से या बद होने से, बदसूरत या खूबसूरत है, इस पर कोई जन्नत? तो मेरी आपको दावत है, जिस्म का ख्याल जरूर रखिए लेकिन उसको पहले प्रायोरिटी मत दे। और हम ये जिंदगी में ये गलती कर रहे हैं कि हमने जिस्म को सबसे पहले प्रायोरिटी दी। ऐसा ही है शेख, घर हमने अच्छा लेना है, अच्छे लेने ही तो अच्छे प्लेट अच्छे साइड पे लो, गलत नहीं है लेकिन इट्स नॉट द फर्स्ट प्रायोरिटी। ठीक है, कपड़े पहनने अच्छे पहनो, कोई मना नहीं है, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी मत दो। गाड़ी चलाना ठीक है, कंफर्टेबिलिटी जरूरी है, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं है। अच्छा सोना है, यस, फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं है, क्योंकि इसके बिना पर ना आपको जन्नत मिल रहा है ना आपको जहन्नम मिल रहा है। भाई जिस पर जन्नत जहन्नम मिल रहा उस पर अपना जोर दो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी है, इन्ना अल्लाह ला यंदुरु इला सुवरिकुम वला इला अजसामिकुम वलाकिन यंदुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम। फरमाते हैं कि अल्लाह ताला आपके जिस्म शक्ल सूरत की तरफ अल्लाह नहीं देखता, वलाकिन यंदुरु इला कुलूबिकुम, अल्लाह ताला जब भी तुम्हारे तरफ झांक के देखता है वो ये देखता है, इला कुलूबिकुम, तुम्हारे दिलों में देखता है, दिलों में क्या बस रहा है, दिलों की क्या सूरत है, अल्लाह ताला इस पर तवज्जो फरमाते हैं। वह अमालिकुम, तुम्हारे काम तुम कर क्या रहे हो। तो ये समझ में आ गया, ठीक है, आ गई समझ में? दूसरे पॉइंट की तरफ चलें। दूसरी चीज हमारे पास है रूह, और रूह मेरे ख्याल से उर्दू में भी हम इसको रूह ही कहते हैं, ठीक है। जैसे आपने ये आजा की तरतीब लिखी है, इसमें एक चीज ऐसी है, अगर मिसाल के तौर पे हमारा बादशाह जो है दिल है, तो सबसे ज्यादा उस बादशाह को फंसाने वाली चीज वो तो जबान है, जिसकी वजह से वो अक्सर जो ना पिटना पड़ता है, जिसमें वो काम सारा जबान का होता है। इसके बाद हम आते हैं इंशाल्लाह इसके तरफ। रूह का जिस्म के साथ क्या ताल्लुक है भाई, आप क्या समझते हैं रूह का जिस्म से क्या ताल्लुक है? ये ताल्लुक है कि अगर रूह छोड़ जाए तो जिस्म मरता है। वयसअलूनक अनिर रूह कुलिर रूह मिन अम्र रब्बी वमा ऊतीतुम मिनल इल्म इल्ला कलीला। रूह के बारे में आप इतना गुफ्तगु नहीं कर सकते क्योंकि इसके मुतालिक अल्लाह ने भी हमें इतना नहीं बताया। अच्छा खैर, अभी तो रिकॉर्डिंग हो रहा है, मैं आपको रूह के बिल्कुल आसान तरीका बता देता। कोई एक लाइट खुलने वाला बंद होने वाला है? कोई एक लाइट, कोई एक हो, दो तीन, नुकसान तो नहीं होगा ना आपका, कोई एक बंद कर दे, सिर्फ एक, तो प्रैक्टिकली समझ में आसानी से आ जाएगा तुम्हें। नहीं आएगा, नहीं नहीं परेशान मत होइए। रूह का जिस्म के साथ ताल्लुक बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे लाइट बिजली इस लाइट का है, स्विच ऑफ जिस्म ऑफ, स्विच ऑन जिस्म ऑन। ये हाथ पैर जो है, आंखें, आपके कान, ये सब चीजें तब तक चलती हैं जब तक आपके जिस्म में रूह है। रूह जब निकल जाए तो ये चीजें मौजूद है लेकिन वो एक्टिव नहीं हो रही। क्यों जी? लाइट जो चली गई, ठीक है। कभी कभी जो हमारे पेशेंट होते हैं वो शुगर या प्रेशर की वजह से, ब्लड प्रेशर हाई या लो होने की वजह से कुछ हिस्से उनके फालिज हो जाता है, तो मतलब उस एक हिस्से की तरफ लाइट नहीं आ रही होती, तो वो सुन हो जाता है। सिर्फ इतना आप समझ लीजिए, तो वो सिर्फ बदन को चला रहा है। हाँ हाँ बस अब ऑन कर दे। हाँ बस ये समझ में आ गए। तो अभी चली गई, तो हाँ आ गई।
بس یہ تعلق ہے جسم اور کا روح کا, اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ زیادہ بہتر جانتا ہے. ہم پہنچنا چاہ رہے ہیں, ہم ان سب چیزوں کی طرف کیوں آ رہے ہیں, ہم ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی ایکٹیویٹیز ہمارے ان چیزوں کے ساتھ, کیونکہ ان کا تعلق ہے قلب کے ساتھ. ہم آتے ہیں تیسری چیز کی طرف, نفس. نفس کو ہم اردو میں بھی نفس ہی کہتے ہیں, ایسے ہی ہے. نفس کیا چیز ہے؟ خواہش, خواہشات, دل کے خیالات, وسوسے, ڈیزائرز, اوکے, حاجات, خواہشات. اچھا, جوابات مجھے سب ایک قریبی مل رہے ہیں, ٹھیک ہے. میں تھوڑا اس سے زیادہ, میں تفصیل تھوڑا میں زیادہ اس پہ تھوڑا اضافہ کر لوں اس خواہشات پہ, ٹھیک ہے. جب ہم نفس کی بات کرتے ہیں ہم لوگ کنفیوز ہیں, کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے لفظ نفس کو مختلف معنوں میں استعمال کیا, جن کا خلاصہ تین چیزوں میں ہے, جن کا خلاصہ تین چیزوں میں. نفس یہ حالت ہوتی ہے انسان کے, انسان کے تین حالات ہوتے ہیں خیر اور شر کی طرف مائل ہونے یا نہ مائل ہونے کے. کتنے صورتیں جی؟ تین. جتنے بھی لوگ ہیں دنیا میں وہ تین حالتوں سے اپنے زندگی بسر کر رہے ہوتے ہیں. یا تو آپ اس حالت میں ہوتے ہیں کہ آپ برائی کی طرف آمادہ ہو رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, آمادہ ہونا سمجھتے ہیں جی, برائی کی طرف, برائی کی طرف آپ آ رہے ہوتے ہیں, انکریجڈ, ٹھیک ہے, یہ لفظ آمادہ کا معنی ہے, یو انکریجڈ ٹو ڈو بیڈ. جس کو نفس امارہ تو بسو, نفس ہمارا بسو کا معنی کیا ہے کہ آپ اس حالت میں ہوتے ہیں کہ آپ کو برائی کی طرف اکسایا جا رہا ہے, آپ کو برائی کی طرف بڑھکایا جا رہا ہے, آپ اس کنڈیشن میں ہیں کہ آپ برائی کو پسند کر رہے ہیں, آپ اس کنڈیشن میں کسی برائی کو کسی برائی کی طرف آپ آمادہ ہو رہے ہیں, تو یہ نفس امارہ بسو, یہ آپ کی ایک کنڈیشن ہے. وما ابرئ نفسی ان النفس لامارہ بالسوء الا ما رحم ربی. اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہوتی ہے کہ جو آپ برائی چھوڑ دیتے ہیں آپ کا اس میں کچھ نہیں ہے. لوگوں پر آپ احسان مت جتائیں کہ آپ بہت نیک ہیں, آپ بڑے پہنچے ہوئے ہیں, یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ نے بچا کے رکھا ہوا ہے. تو یہ ایک کنڈیشن ہے. نفس, گویا نفس ایک صورتحال ہے آپ کے جسم کا, آپ کی زندگی کا. کوئی ایگزیکٹلی ایک چیز نہیں ہے جس کو آپ, جیسے یہ ٹیبل ہے آپ اس کو پکڑیں گے آپ کو ٹچ کریں گے, نہیں. سمجھ میں آ رہی بات؟ اچھا جی, ہم پہلے یہاں پہ رک جاتے ہیں. آپ کا نام کیا ہے؟ محمد احمد. محمد احمد بھائی, ہم لوگوں نے شروع کیا حیات قلب. لفظ حیات کے متعلق آپ بتائیں, حیات کا معنی کیا ہے؟ زندگی. اور قلب دل, قلب کا معنی کیا ہے؟ قلب کو قلب کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ وہ بادشاہ ہے. ہاں, تبدیل ہوتا ہے. کیونکہ تبدیل ہوتا ہے. قلب کا معنی ہے تبدیل اور بدلنا, ٹھیک ہے. آپ زیادہ ڈر گئے ہیں, آپ ہی سے پوچھ لیتا ہوں.
आप क्या समझते हैं कि दिल को जिस्म के साथ क्या ताल्लुक है और उसको क्या अहमियत होनी चाहिए? दिल को जिस्म को चलाना चाहिए ना कि उल्टा। दिल को जिस्म को चलाना चाहिए ना कि उल्टा होना चाहिए। ठीक है, बहुत गहरी कह दी भाई। इसके लिए इकबाल को जिंदा करना पड़ेगा। ठीक है, तो हम बात कर रहे हैं तीसरी चीज की, जिसको हमें पहचानना और जानना जरूरी है इससे पहले कि हम कल्ब की तरफ आए। कंडीशन है, ये एक हालत होती है कि जिस हालत में हम बुराई की तरफ उकसाए जा रहे होते हैं या मादा हो रहे होते हैं। चलो अजान के बाद لبس फीडबैक जो कह रहे थे, ऑनलाइन क्लासें हैं, ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं और से भी कुछ इंटरेक्शन है। सही है, सही उल्टा कर दिया। अच्छा, इसको पकड़ना जरूरी है या हाथ जेब में रख लो? जेब में रख लो जी। ठीक है। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। हम थोड़ा स्पीड से चलेंगे क्योंकि इसको कवर करना थोड़ा मेरे लिए हार्ड हो रहा है। असल मेन मकसद की तरफ हमें आना है, लेकिन बुनियाद के बगैर हम नहीं आ सकते, तो हम थोड़ा स्पीड से चलेंगे। प्लीज़ आपका अटेंशन मुझे चाहिए। तो लफ्ज़ है अम्मारा बिस्सू। अम्मारा का लफ्ज़ है अमर से, अम्मारा ए शदीदुल अम्री। ये सिफ़ा मुबालगा के हैं, शदीदुल अम्री व कसरतुल अम्री, बहुत ज्यादा बुराई के तरफ उकसाने वाली चीज, ये इसको नफ्स अम्मारा कहते। मोमी तौर पर नफ्स, इस कंडीशन में आप बुराई के तरफ उकसाए जा रहे होते हो। अगर आप इस कंडीशन में होते हो तो आप समझो कि आपके जिंदगी के कंट्रोल में कौन है जी?
आप बुराई की तरफ आमादा किए जा रहे हो, बुराई की तरफ आपको भड़काए जा रहे हो, तो आपके जिंदगी के कंट्रोल में कौन है? नफ्से अम्मारा के पीछे शैतान है ना। आप सब कहते हैं शैतान, किसी ने देखा शैतान को? नहीं। नफ्से अम्मारा की तरफ से आपको ऑर्डर आ रहा होता, कर ले यार, इतना तो चलता है। ठीक है जी, अब मैं आपसे सवाल करूंगा, आप जवाब देंगे। एक सवाल आप लोगों से, एक तरफ पीछे सिस्टर से। मिसाल के तौर पर मिसाल दीजिए, कैसे उकसाए जा सकते हैं? फजर की नमाज के लिए उठना है, शैतान नफ्से हमारा आपको कहे कि यार सो जाओ, खैर है, कजा कर लो। हाँ यार, थोड़ा नींद यार, कजा कर लेना यार, अभी तो सोए हो, थोड़ी देर में उठ जाना, कल से पूरी पड़ेंगे। सिस्टर में से भाई को जवाब दें, आपको नफ्स उकसाता है, कैसे उकसाए जा सकते हैं? कोई एक जवाब दें। माइक साहब के पास है। कोई एक बताएं, या पीछे सारे मलाइका है? वो उकसाए नहीं जाते हैं माशाल्लाह। माइक पीछे नहीं है। जी चलो आगे, सवाल थोड़ा मुश्किल हो गया है। लव अम्मारा बिस्सू, ये एक कंडीशन है आपके। दूसरी कंडीशन है नफ्से लवामा। लवामा कसीरुल लौम। लौम का माने क्या? मलामत करने वाला नफ्स। जब आप बुराई करते हो, बुराई करने के बाद आपके दिल में एक दुख, एक परेशानी सी कैफियत पैदा हो जाती है, यार मैंने क्या कर दिया यार, मुझे तो यूं नहीं करना चाहिए था यार, ये लौम है। गिल्ट आप इस महसूस करते हो। फला उक्सिमु बिन्नफ्सिल लवामा। अब ये जो कैफियत है, ये ईमान की कैफियत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादे ग्रामी है, इदा सर्रत का हसनतु का वसाअत का सैयातु का फअंत मुमिन। अगर आपकी बुराई आपको बुरा लगे और आपकी अच्छाई से आपको खुशी हो, तो समझ लो आप में ईमान है। फिर कितने ऐसे लोग हैं जो बुराई किए जा रहे हैं, वो लुत्फानंदोज उठाते हैं बुराई से, कोई दुख उख नहीं होता। अब ऐसे शख्स के बारे में आप सोचिए जो हफ्ते को, इतवार को, पीर को, मंगल, बुध, जुमेरात, फिर जुम्मा में सिर्फ जुम्मा की नमाज के लिए आते हैं, और वो भी आखिर में आते हैं, या आखिरी रकात में वो रुकू पाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह यार हमने जुम्मा पढ़ लिया आज, वाह जी वाह, कमाल दी गल है भाई, पढ़ लिया तो हम पे एहसान कौन सा कर लिया तुमने, पूरा हफ्ते तुम मुर्दे रहो, ऐसे क्या जिंदगी है यार, मैं हैरान होता हूं। ऐसे लोग भी हैं जो आपको ईद वाले दिन नजर आते हैं, पता नहीं आपके पास हो या ना, हमारे यहां तो है, हमारे यहां है ऐसे लोग जो आप सिर्फ ईद में उनको मस्जिद में देखेंगे या फिर रमजान में, उसके बाद वो गए। ईद वाले दिन भी वो सबसे आखिरी सफों में, या फिर जनाजे में। वो हमारे यहां तो जनाजे वो ईद, अल्लाह खैर सलाम। तो जिसको मलामत ना हो, जिसको दुखी ना हो, यार मेरा फजर निकल गया, जुहर निकल गया, असर निकल गया, मगरिब, ईशा, हर रोज शैतान उससे ये कहता है यार यहां का तो मुझे पता है, कहते यार आज तो फिर निकल गया यार, रश है यार, कल से शुरू करेंगे इंशाल्लाह, कल से तो पक्का 5 वक्त के नमाजी हूं, अगले दिन फिर सुबह 8 बजे खुले, अभी ऑफिस यार, कल से इंशाल्लाह। अब जोर का टाइम आएगा ना, वो कहेगा यार अब फजर ही नहीं पड़ी तुमने यार, 5 पूरे पढ़ने थे ना, अब कल से पूरे 5 पढ़ेंगे। तो ये सारे सिलसिले चलता रहा, जिसको मलामत ना हो, नफ्से लवामा नहीं है उसके दिल में, और कंट्रोल में कौन है?
नफ्स अम्मारा। अच्छा नफ्स लवामा की दो सूरतें, या तो कोई अच्छाई छोड़ेगा तो उसको मलामत होगी, जैसे मिसाल के तौर पर नमाज जमात निकल गई तो उसको मलामत होगी, यार मुझे जमात पढ़नी ही चाहिए थी। या फिर बुराई करेगा तो उसको मलामत होगी। तो ये दूसरी सूरत है जो आपके नफ्स की कंडीशन है, यानी कि आपकी जिंदगी एक की एक सूरत है या एक हालत है जिसमें आप मुब्तला होता है। ये तमाम ये लवामा नफ्से लवामा जो है ये ईमान की अलामत है। तीसरे नफ्से नफ्से मुतमइन्ना, मुतमइन्ना जो है इत्मीनान से, जिससे आप खैर करके आप पुरसुकून होते हैं और आपको बड़ी खुशी होती है, सुकून महसूस करते हैं। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इर्जिई इला रब्बिकी राधियतन मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। अल्लाह ताला हमें नफ्स मुतमइन्ना नसीब फरमाए। ये नफ्स की तीन सूरतें हो गई। अच्छा जी, अब नफ्स का माने क्या निकला? हमने नफ्स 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 कर लिया, नफ्स के मुतालिक हमने क्या कहा आप बताएं? नफ्स कंडीशन का नाम है। बारकल्लाह फिक। नफ्स कंडीशन का नाम है, एक हालत है, तीन हालतों में से कोई एक हालत का नाम है। या तो आप बुराई की तरफ उकसाए जा रहे होते हो, उस कंडीशन का नाम क्या जी? यार थोड़ा जोर से बोलो, थोड़ा और जोर से बोलो यार। नफ्से अम्मारा। अच्छा जी, या तो आप बुराई करके पछता रहे होते हो, गिल्टी हो रहे होते हो, तो उसका नफ्स का नाम क्या जी? या तो आप छई करके आप बहुत पुरसुकून महसूस कर रहे हो तो और इत्मीनान की तरफ आप जा रहे होते हो, उसको नफ्से मुतमइन्ना। पूछिए सर, आपने जिस तरह ये बताया कि जो नफ्स के तीन स्टेट्स हैं, ये कैफियत का नाम है क्या? कभी आप अच्छा काम करते हैं तो मुतमइन। अच्छा, मैंने इसकी ये डेफिनेशन भी सुनी है कि ये फेसेस होते हैं, कि पहले आप गुनाह में होते तो आपका नफ्स नफ्से अम्मारा होता है, जब आपका कहते बिल्कुल यही बात है, जब आप बिल्कुल अपने गुनाह छोड़ देते हो फिर वो आपका जो नफ्स है ना वो मुतमइन्ना बन जाता, मतलब वो मुतमइन हो जाता है। फिर उस पर ऐसा नहीं है, ये तीन कंडीशनों का नाम है। और ये मैं आपको बताता चलूं, मोमिन जो मोमिन है उसके साथ ये स्टेज, कोई ऐसा इंसान नहीं है, कोई ऐसा इंसान नहीं है जो इस इन स्टेजेस से नहीं गुजरता। और ये इस बात का नाम नहीं है कि आप एक बार निकल के दोबारा कभी नहीं होगा, ऐसा नहीं होता। शैतान आप पर हमेशा मेहनत कर रहा होता है। सही मुसद्दर हाकिम की रिवायत है, शैतान कसम खा के कहता अल्लाह रब्बुल आलमीन से, फ व इज्जति का व जलाल का, या अल्लाह तेरी इज्जत और जलाल और किबरियाई की कसम है, ला अजाल उगवी बनी आदम, मैं बनी आदम को अगवा करता रहूंगा, मा दामत अरवाहुम फी अजसादिहिम, जब तक उनकी रूहें उनके जिस्मों में है मैं उन पर मेहनत करता रहूंगा बुराई की तरफ ले जाने का। अल्लाह ने दोबारा कसम खा के कहा फव इज्जती व जलाली, मैं भी अपने इज्जत और किबरियाई की कसम खाता हूँ, ला अजाल अगफिर लहुम मस्तगफरूनी, जब तक ये लोग मुझसे बख्शिश मांगते रहेंगे मैं भी बख्शता रहूंगा। तो आप कभी भी फरिश्ता नहीं बन सकते जब तक आप जिंदा है, ठीक है? और जिस दिन आप अपने आप को फरिश्ता समझ गए उसी दिन आप शैतान बनेंगे, ठीक है जी? आगे चले, नफ्से अम्मारा से लवामा और मुतमइन्ना, इन दोनों के इलम से आप मुतमइन हो चुके हैं। अच्छा जी, हम आगे चलते हैं। आपके जिस्म के अंदर एक और चीज है जिसको हम अकल कहते हैं, इसको अरबी में लुब भी कहते हैं, अल्लुबु वल अक्लु। खुशकिस्मती है कि हम उर्दू में भी इसको अकल ही कहते हैं, ऐसे ही कहते हैं, ठीक है जी। अब हम अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के तरफ आते हैं, जो उन्होंने बताया कि अल कल्बु मलिकुल बदन
والاعضاء جنوده. جب ایک بادشاہ ہوتا ہے نا, یہ تھوڑا غور سے سنیے گا, بادشاہ کے ساتھ کئی چیزیں مرتبط ہوتی ہیں, کئی چیزیں جڑی ہوتی ہیں. سب سے زیادہ جو قریب ہوتا ہے بادشاہ کے, وہ اس کا مشیر ہوتا ہے, اس کا مشیر ہوتا ہے. اب ان مشیروں میں سے جو مشیر ہوتے ہیں, ایڈوائزر جن کو ہم کہتے ہیں, دو طرح کے ہوتے ہیں. ایسے ایڈوائزر بھی ہوتے ہیں جو اپوزیشن پہ ہوتے ہیں, اور ایسے بھی جو ان کے بہت مخلص ہوتا ہے اور خیر خواہ ہوتے ہیں. سمجھ میں آ رہی میری بات؟ عمومی طور پر میں جو ہوں, میں سیاست اور یہ سب چیزیں میں بچتا ہوں, اس کو کہ ہمارے یہاں کہاوت ہے, کہتے ہیں کہ پولیٹکس از اے ڈرٹی گیم, ہم اس میں بالکل نہیں الجھتے. لیکن ہمیشہ اپوزیشن, کوئی بھی گورنمنٹ ہو, اس کے ساتھ اس کا اپوزیشن ضرور ہوتا ہے. اگر ہم اس پہلو سے دیکھیں تو نفس امارہ کیا ہے, یہ ہمیشہ اپوزیشن سائڈ پر ہے, ہمیشہ. بھائی بادشاہ اگر کوئی اچھے بھی کرے گا نا, تو اس کی نظر میں کوئی نہ کوئی کجرے بھی نکالے گا. وہ ہمیشہ کہ یار اس نے کچھ نہیں کیا اتنے سالوں میں ہمارے لیے. بھلے اس نے ہزاروں روڈے بنائے ہو, ہاسپٹل سے کھولے ہو, دوائیاں موجود ہو, سکولیں موجود ہو, کہ یار برسوں سے بیٹھا ہوا ہے سیٹ پر, کچھ نہیں کیا اس نے ہمارے لیے, یار کچھ تو کیا ہوگا یار. اتنا نہیں تو کم از کم ایک دن تو کچھ نہ کچھ کیا ہوگا یار. 10 سال میں آپ کا بادشاہ رہا ہے تو کچھ نہ کچھ تو کیا ہوگا یار. تو لیکن اس کو نظر کبھی نہیں آئے گا, کیونکہ یہ اپوزیشن پر ہے, ٹھیک ہے. دوسری طرف ہمارا عقل ہے, یہ ہو گیا مشیر بد. اور عقل جو ہے یہ ہمیشہ, یہ وہ مشیر ہے جو آپ کے ساتھ خیر خواہی کا مشورہ لے کر رہتا ہے. اس بادشاہ کو ہمیشہ وہ مشورہ دے گا جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا. آپ نے کبھی سنا ہوگا, ہم بچپن میں بولتے تھے, اب بھی ہم بڑے بولتے ہیں, یار ایک دل کہہ رہا ہے کرو, دوسرا دل کہہ رہا ہے نہیں کرو. ایسا ویسا کوئی دل نہیں ہوتا, دو دل کسی کا نہیں ہوتا, یہ آپس میں مشورے چل رہے ہوتے ہیں. بادشاہ کے سامنے اپنے ریکویسٹ لکھ رہے ہوتے ہیں یہ لوگ. نفس ہمارا کہہ رہا ہے یار کر لو, کرنے میں کچھ نہیں جاتا, سب کرتے ہیں. اچھا جی میں مثال دیتا ہوں, میں آیا ہوں یوگنڈا میں, ہمارے ہیلمیٹ بہت سخت ہے, جیکٹ اور ہیلمیٹ یہ دونوں نہ ہونا تو پولیس ہمیشہ, جن کو آپ وہ کہتے ہیں, وہ ہمیشہ پکڑ لیتے ہیں. میں نے دیکھا یہاں پر ایک بائک, دوسرا, تیسرا, کسی کے پاس ہیلمیٹ نہیں. میں نے پوچھا یار دوست سے, یار یہاں پر تمہارے نظام میں ہیلمیٹ کا کوئی نظام نہیں ہے؟ بولتا یار حمزہ بھائی یہ پاکستان ہے, سب چلتا ہے. اب اگلا بائک نکال رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے یار ہیلمیٹ تو پہننا چاہیے, دوسرا کہہ رہا ہے نہیں سب چلتا ہے چلو. اب نفس امارہ کا مشورہ کیا ہے؟ سب چلتا ہے. عقل کا مشورہ کیا ہے؟ پہن لو بھائی, یہ صرف قانون کی نہیں بلکہ آپ کی سیفٹی ہے. تو عقل مندی کیا ہے؟ پہننا. اور بے عقلی چلتا ہے. طيب اثقلت علي يا رجل. تو قلب کے لیے جو بہترین مشیر ہے وہ کیا ہے؟ جو وہ یہ کام کرتا ہے. اور بدترین مشیر نفس امارہ. اب سوال ہے آپ کی زندگی میں, آپ جب اپنے زندگی کو ٹٹولتے ہیں, ٹٹولنے کو اردو میں, جو سمپل اردو میں, کھنگالنا, جانچنا, چھاننا, چھاننا نہیں, جائزہ لینا, یہ اب آپ کی زندگی میں آپ جائزہ لیتے ہیں. دو چیزوں کو ہم تھوڑا فوکس دے کے ہم کرتے ہیں. سوال یہ ہے, یہ قلب ہے آپ کا, سمجھ میں آ گیا کہ بادشاہ ہے, ٹھیک ہے. دوسری طرف یہ
अब सवाल ये, आप अपना खुद जायजा लें कि आपके जिंदगी कंट्रोल में इशारे किसके चलते हैं, मशूरे जो आपकी जिंदगी में हो रहे हैं करने के ना करने के, वो या आप खुद फैसला कर लें। जवाब नहीं चाहिए मुझे आपसे, मुहासबा कीजिए और खुद फैसला करें। ये एक नोट आया मेरे पास, नोटिस है शेख महराज, تعال دقيقه। इन चीजों को समझने के बाद طيب بعد هذه العشر دقائق تعطيهم وقت للاسئله ولا تخلصهم؟ نحن نستطيع نزداد 5 دقائق مزيد. طيب دعني أن أخلص قليلا. अब हम आते हैं मेन मौजू की तरफ, हयात कल्ब। बिल्कुल, हाँ बारकल्लाहु फिक। अल अक्ल मरकन अल कल्ब, ये जो दिल है ना, दिल कैसे बनाते हैं यार, कोई बना के दे। चलो कोई बात नहीं, समझ में आ गया ना। अब ये जो दिल है ना, इसके अंदर अकल है, जब कुरान के अंदर आप जब कुरान के अल्फाज को आप पढ़ते हैं कि ही कल्ब को अकल कहा गया है, ठीक है। जैसे कि सूरह हज में अफलम यसीरू फिल अर्ध फतकून लहुम कुलूबुन قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ। इस आयत में दो चीजें मुख्तलिफ जो है दिल का जिक्र किया है, एक है इसको अकल कहा गया और इसके लिए बसर भी इस्तेमाल किया गया। समझ में आ गई? तो जब मैंने आपको कहा है कि हर जिस्म, हर चीज जो अल्लाह ने दी है आपके जिस्म पर, उसकी एक जिम्मेदारी है, एक है ये आंख और एक है दिल की आंख। दिल की आंख जो है वो अकल है, अकल आपका अगर मुशीर गलत है तो कल्ब बुरा है। समझ में आ गई? ये आपके जो साइंसदानों के साथ जो है ना, हमारे साथ कुछ थोड़ा ना इत्तेफाकी है, लेकिन इस मसले में हम नहीं आते, हम आते हैं दिल की तरफ। साहब ये आपका दिल है और अल्लाह ताला ने कुरान में जहां भी दिल का जिक्र किया है, दिल को तीन हिस्सों में तकसीम किया है। तीन तरह के दिल हमारे पास होते हैं। जब हम दिल की बात कर रहे होते हैं, हम उस लोथड़े की बात नहीं कर रहे जो आपके जिस्म में धड़क रहा है, हम उसकी बात नहीं कर रहे यहां पर अभी, हम रूहानी दिल की बात कर रहे हैं, जिस्मानी नहीं, ठीक है जी। कल्ब की अल्लाह ने तीन हिस्से बयान किए हैं, कल्बुन सलीम, कल्बुन मरीज, कल्बुन मैत। सलीम जो बिल्कुल सही दिल है, तफसीर में नहीं जाऊंगा टाइम के पेश नजर, सलीम का माना है आपका दिल सही है। इसकी मैं दो चीजें बता देता हूं, एक चीज ये है कि ये अच्छाई की तरफ आमादा होती है हर वक्त और बुराई से रोकती है और अच्छाई से इसको लज्जत होती है। अगर आपकी जिंदगी में ऐसा है, अच्छाई नेकी में आपको लज्जत महसूस हो रहा है, बुराई से आपको नफरत है, ठीक है जी, आपका दिल सलीम है। अल्लाह से दुआ मांगिए कि ऐसे ही रखे। दूसरा है मैयत, मैयत दिल बिल्कुल सलीम के बराक्स है। सही मुस्लिम की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में बताया, ला याअरिफु मारूफन वला युनकिरु मुनकरा, वो बिल्कुल इसके बराक से बुराई को कभी बुरा नहीं समझेगा और अच्छाई को कभी अच्छा नहीं समझेगा, बिल्कुल उसके बराक से। नमाज को बुरा कहेगा, बेनमाजी को अच्छा कहेगा, ठीक है जी। अगर ऐसे हो तो अल्लाह से पनाह मांगिए,
और अल्लाह ताला हमें बचाए कल्बे मैयत से। कल्बे मरीज, मैं हमेशा इसको बीच में इसलिए लिखता हूं कि कोई भी इंसान मरीज नहीं हो सकता जब तक मैयत से इसका ताल्लुक लिंक ना हो। कोई भी कल्ब सलीम के दरमियान कभी इधर होता है कभी इधर, मैं आप बीच में हूं, यूं समझे कि मेरा दिल मरीज है। ठीक है जी, आप दोनों मेरा थोड़ा हेल्प कीजिए, आप और आप, आपका नाम क्या है? इंशाल। इंशाल, और आपका? अब्दुल समय। अब्दुल समय भाई, मैं मरीज हूं, फर्ज कीजिए नकले कुफर कुफर नबाशत, फर्ज कीजिए कि इस सेट वाले जो है ना सारे मुर्दे हैं और इस सेट वाले सारे सलीम है। एक हाथ आप पकड़िएगा, ठीक है, खींचे ना, आप भी खींचे। अब मैं इधर हूं, जिसका जोर ज्यादा लग गया मैं उसके तरफ चले जाऊंगा, लगता है यार ये वाले ले जा रहे हैं मुझे। चलो जी, समझ में आ गई बात। तो हम इस कश्मकश रहते हैं, हमारी जिंदगी का एक हिस्सा है, कभी हम अच्छे होते हैं और कभी मस्जिद में बैठे इमाम को जब हम खुतबा सुन रहे होते हैं लगता है बिल्कुल जन्नत और जहन्नम हमें सीधा नजर आ रहा होता है यार, और तौबा करते हैं, अल्लाह तौबा इस्तगफार अल्लाह माफ करे यार, एंड देन कभी नहीं करूंगा, बिल्कुल नहीं करूंगा, तौबा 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 तौबा। मस्जिद से बाहर निकले, हाँ सलीम भाई क्या हाल है? अरे यार इमाम ने रगड़े लगा दिए, क्या क्या बात की थी यार। अबे खुतबों को रगड़ा के। चले यार सलीम चले, मेरे पास गुटका है। अरे यार मैंने तौबा की यार, खा ले यार, एक एक से कुछ नहीं होता, कल तौबा कर लेना फिर। तो कल्बे मरीज मैयत की तरफ जब आप चले जाते हो, जिसका जोर ज्यादा वो लेकर जाएगा आपको। और मेरी आपको नसीहत है भाई, आप अपने माशरे में, जिस माशरे में जो भी, जिस माशरे में हम जी रहे हैं, बिल्कुल बहुत बच बचा के चलिए, ईमान के चोर बहुत ज्यादा है। मैं जब से पाकिस्तान आया हूँ हमारे यहाँ हम तो भाई उमूमी तौर पर चल रहे होते हैं फोन पे चैटिंग, और फोन हर हर जिसके बाद यार तुम्हारा तो फोन जाएगा ही जाएगा यार, हमारा भी चला जाएगा साथ, यार हमजा भाई डाल ले जेब में। अब मैं तंग हो गया यार, फोन बंद कर लेता हूँ भाई जब भी बाहर निकलता हूँ। भाई जैसे तुम बचा के निकलते हो ना, चोर से बचते हो, बिल्कुल इसी तरह ईमान के चोर बाहर बहुत ज्यादा है। बच बचा के चलिए भाई, फोन जो है जेब में रखिए, ईमान को बचा के रखें। तो समझ में आ रही मेरी बात? तो कल्बे मरीज के दरमियान, कल्बे सलीम और मैयत के दरमियान आप रहते हो हमेशा, और मुमी तौर पर पूरी दुनिया में ईमान चोर बढ़ते जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर आपको ईमान चोर बहुत है, टिकटॉक फेसबुक और दीगर चीजों पर। अच्छा जी, बस दो पॉइंट। अब आपकी जिम्मेदारी है भाई कि आप जो है किन लोगों के साथ जिंदगी बसर कर रहे हो, उससे आप अंदाजा लगा लेंगे कि आपका दिल जिंदा है या मुर्दा है। भाई सीधी सी बात है, जब कोई मरीज होता है तो उसको हॉस्पिटल जाना पड़ता है या नहीं? जिसको मरना है वो तो पड़ा रहे भाई, लेकिन जिसको अपनी जिंदगी से प्यार है, वो चाहता है कि वो सही और पुरसुकून जिंदगी गुजारे, तो उसको डॉक्टर की जरूरत होती है। ठीक है जी, मुहिम तौर पर कल्बे मरीज जो है वो दो मर्ज से, पहला मर्ज अशुभ, शक व शुभात की बीमारी है, और दूसरी बीमारी अशा हुआ। शुभात और शहवात, हवाए नफ्स, जो जी में चाहे करते जा रहे, कोई पूछने वाले नहीं। भाई तू के पीछे लग गया भाई, कब्र तूने देना है क्या, जन्नत जन्नम तू ही दे रहा है? तो अपनी शहवत की तरफ हो चले जा रहे, कोई फिक्र नहीं। ठीक है जी, शुभात और शहवात,
یہ مین بیماری ہے. جتنے بھی قلب کی بیماری ہے آپ کو لسٹ میں ملیں گے, میں مختصر سے بتا رہا ہوں, سینکڑوں لسٹ ہیں بیماری قلب کے, لیکن دو چیزیں ہیں, یا تو شبہات یا تو شہوات. اچھا جی, اب ان بیماریوں کا میں نے مختصر سا صرف ایک دو تین چیزیں پوائنٹ میں بتا رہا ہوں, تاکہ ہمارے جو شیخ صاحب ہیں وہ یہ نہ کہ یار یہ تو ہاتھ دھو کے پیچھے لگ گیا, ہٹ ہی نہیں رہا, ہٹ جاؤں گا انشاءاللہ تعالی. سب سے پہلا علاج, خواب و شہوات کا ہو یا شبہات کا, سب سے پہلا علاج القرآن. میں نے جنرلی قرآن لکھا ہے اور اس کے پیچھے کئی وجوہات ہیں. قرآن سے اپنا تعلق جتنا جوڑیں گے اتنا آپ ہر قسم کی مرض سے بچیں گے. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين لينذر من كان حيا. قرآن کو کم از کم بہت ساری چیزیں, لیکن کم از کم تین چیزیں, قراءتا اس کی تلاوت, وفهما اس کو سمجھنا, وتدبرا غور و فکر کرنا, وعملا اس کو حصہ دیں. یہ چار چیزیں آپ اس کو دیں قرآن کو. بھائی پورا قرآن پڑھنے کو نہیں کہہ رہا ہوں میں, کوئی ایک آیت بھی آپ پکڑ لینا, اس کو یہ تین چار چیزیں دیں, یہ آپ کو دوسری آیت تک پہنچا دے گا. اس کو پڑھیے, سمجھیے, غور و فکر کیجئے, عمل پیرا ہوئیے. یہ پہلا علاج. دوسرا علاج الذکر والدعاء. یہ دو چیزیں میں نے ایک ساتھ لکھی ہے. الا خبردار بذکر اللہ تطمئن القلوب. ذکر سے مراد اللہ تعالی کو یاد کرنا. کئی ذکر و اذکار ہے, صبح شام کے اذکار ہے, کھانے کے اذکار ہے اور دیگر اذکار. ذکر کو اپنے زندگی کا ایک حصہ بنائیں. والدعاء اللہ تعالی سے گڑ گڑا کے مانگیے. ان القلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن یقلبها کیف یشاء. یہ ہمارے دل جو اللہ تعالیٰ کے دو انگلیوں کے درمیان ہے, جیسے اللہ تعالیٰ چاہے پھیرتا ہے. کسی کو مومن, کسی کو کافر, کسی کافر کو مومن بنا رہا ہے, کوئی گناہگار تھا اس کو اللہ نیک بنا رہا ہے, کوئی نیک تھا اللہ اس کو گناہگار بنا رہا ہے. تو تبدیلی لانے والا جو ہے وہ ذات اللہ کی ہے. جتنا اس سے مانگیں گے اتنا آپ کو ملے گا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنك رحمة. شیخ مراج جو ہے نا, شیخ مراج صاحب جو ہے نا, وہ یہ آخری جب جتنا لکھا وہ سب چھوڑ دیتا ہوں. اخذ الحذر, میں عربی میں لکھوں گا الحذر. اخذ الحذر سے مراد کیا ہے؟ پرہیز کرنا. بھائی کوئی بھی بیماری ہو دنیا میں, اگر کوئی ڈاکٹر آپ کو پرہیز کا نہیں بتا رہا ہے اور وہ دوائیاں دیتا جا رہا ہے, صرف وہ دوائی پہ دوائی دے رہا ہے اور آپ کو بتا نہیں رہا کہ بھائی اس بیماری کی وجہ اور سبب کیا ہے, تو وہ ڈاکٹر فیک ہے بھائی, اس سے بچیے. نیم حکیم خطرہ ایمان ہے یہ. ٹھیک ہے جی, آپ کو شکر ہے جی,
और डॉक्टर साहब कह रहे हैं कोई मसला नहीं, जलेबी वलेबी खाने में कोई मसला नहीं, खाते जाओ, वो बहुत अच्छी चीज है यार, आपकी एनर्जी बढ़ा दे, आपको ब्लड प्रेशर हाई हो, कह रहे यार नमक से क्या जाता, कुछ नहीं होता यार, खा के भी मरना है और बगैर खाए भी मरना है, तो बेहतर है खा के मरो। अखदुल हदर, परहेज करना जरूरी है, अगर आप परहेज नहीं कर रहे तो प्लीज इलाज का आप सोचिए नहीं, एक तरफ आप बना रहे हो दूसरा आप बिगाड़ रहे हो, क्या फायदा। इमाम इब्नुल कय्यिम अपनी किताब अद्दा व दवा में पांच चीजों की परहेज बताते हैं, पांच चीजों में सबसे पहला वो कहते हैं अशिर्कु अल मुनाफी लितौहीद, शिर्क से बचना, ये सबसे पहली चीज है जो आपके कल्ब को मुर्दा कर देता है, ये तौहीद के मुनाफी है। दूसरी चीज वो कहते हैं अल बिदअतु अल मुनाफी लिल इत्तिबा, बिदअत से परहेज करें, दीन में नई नई चीजें जो इजाद होती हैं उससे बचिए, क्योंकि ये इत्तिबा के मुनाफी है। तीसरी चीज वो कहते हैं अल हवा अल मुखालिफु लिल अम्र, हवा परस्ती, ख्वाहिश परस्ती जो कि अल्लाह ताला की फरमानों के बिल्कुल खिलाफ होता है, मुनाकिदुन ली अल अमर। शेख मिराज सयतवक्फ बिइज़्निल्लाह, वो कहते हैं अश्शिर्कु अल मुनाकिद लित्तौहीद, ये एक हो गया, अल बिदअतु अल मुनाकिद लिस्सुन्ना, उस बिदअत से बचिए जो कि सुन्नत के खिलाफ है। अल गफलतु अल मुनाकिद लिज़्ज़िक्र, ऐसी गफलत से बचिए जो आपको अल्लाह ताला की याद दहाने से दूर करती है। नंबर आप लिख भी रहे हैं नहीं, कितने हो गए ये, अच्छा शिर्क ये एक हो गया, बिदात दो, गफलत ख्वाहिश परस्ती तीन, गफलत चार, पांचवी चीज हवा, नहीं शहवा, शहवा अल्मुना अल्मुखालिफ लिल अमर, ऐसी शहवत जो अल्लाह ताला के अमर के मुखालिफ है, और हवाए नफ्स, हवाए नफ्स से बचिए। ये पांच चीजें अगर आप इससे बच जाएंगे, ये परहेज है आपके दिल को बीमारी लगने से। यकीन कीजिए कि बहुत सारी चीजें बाकी हैं, लेकिन हम इससे ज्यादा नहीं कर सकते, वक्त को पेश नजर रखते हुए हम इसी पर इक्तफा करेंगे इंशाल्लाह ताला। सवाल ठीक है, मैंने समझा कि हद कर दी मैंने, ठीक है, किसी का सवाल हो तो जरूर कीजिए। अगर आप नहीं करेंगे तो मैं करूंगा, तो जल्दी जल्दी सवाल कीजिए। नफ्से अम्मारा और करीन में क्या फर्क है, मैं कैसे आपको जवाब दूं, ये दोनों एक बिल के दोस्त हैं, बिल समझते हैं कुआ, वो एक ही चीज है, ठीक है। नफ्से अम्मारा का काम भी यही है कि आपको बुराई का हुक्म देना, और करीन का हुक्म भी, करीन का नहीं, करीन की जिम्मेदारी, और वो भी क्या बोलते हैं, वो भी इसी बुराई का हुक्म देते हैं, ये एक बात। दूसरी बात ये है, दूसरा फर्क ये है, इस चीज इस हाल में तो दोनों एक ही है, दूसरा फर्क ये है कि करीन की एग्जिस्टेंस है, वो फिजिकली उसका वजूद है, फिजिकली उसका वजूद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि करीन जो है वो शैतान है जो इंसान को बुराई का हुक्म देता है। इल्ला अन्नहु अआनन अल्लाह फअस्लम फला यामुरुनी इल्ला बिखैर,
बस ये है कि अल्लाह ताला ने मुझे मेरी मदद की है कि मुझे बुराई का हुक्म नहीं देता। करीन क्योंकि एक एग्जिस्टेंस, एक मखलूक है जिसका वजूद है, जिसको हम देख भी सकते हैं, और नफ्स अम्मारा एक कंडीशन है जो महसूस हो सकता है, जिसको आप देख नहीं सकते। बिल्कुल देख सकते हैं। करीन एक जिन है शेख, सलाम अलैकुम। करीन शैतान है, जिन है जो देखा जा सकता है। अब किसने देखा नहीं देखा हम इसके बारे में नहीं कहते। जैसे मिसाल के तौर पर हम जिन के वजूद के कायल है, देखा जा सकता है। आपने कब देखा है जी? देखा जा सकता है या नहीं? देखा जा सकता है, इम्कान है, बिल्कुल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे, नमाज की आगे के की कुछ पकड़ा उन्होंने, साहबों को उसने बताया बाद में कि शैतान जो है मेरे नमाज काटने आया था, मैंने उसको पकड़ा, अगर मैं जाता तो उसको कैद कर देता और सुबह बच्चे मदीने के बच्चे उसके साथ खेलते। तो करीन शैतान है जिसको देखा जा सकता है, बॉडी है, और हमारा जो है ये कंडीशन है जो महसूस किया जा सकता है, हम देख नहीं सकते। Am I clear? समझ गए आप? ठीक है जी, दूसरा सवाल तो मैं कर देता हूँ भाई। अच्छा, जब मैं कहता हूँ कि मैं कर रहा हूँ तो फिर सवाल करते हैं, ये कीजिए। कल्ब और अकल का जो रिश्ता है, थोड़ा बहुत मुझे प्लीज करेक्ट कर दीजिएगा अगर मैं गलत हूँ। कल की कैफियत तो उसमें हिसाब में कैफियत नहीं, कल्ब बादशाह, ये बादशाह है, मैं समझ गया, जो रूहानी बादशाह, अकल के साथ अगर मैं उसको रिलेट कर रहा हूँ तो कल्ब और आपने बताया उसका रिलेशन अकल, कल्ब के अंदर कोई डिजायर पैदा होती है, डिजायर पैदा हो सकती है, डिजायर पैदा होगी, अब उस डिजायर को फुलफिल करने के लिए जो आइडिया, जो प्लान होगा वो अकल देगी? नहीं, कल्ब जो है वो आखिरी फैसला होता है, जो चीजें आपके जिस्म ने करनी होती है उसका हतमी फैसला कल्ब करता है। ठीक है, ये सारे अम्मारा लवामा अम्मारा जो है ये मुशीर होते हैं, एक आपको बुराई की तरफ आमादा करने का मशवरा कर रहा होता है उस बादशाह को, और एक भलाई और अच्छाई का मशवरा दे रहा होता है। आखिरी फैसला फिर दिल करता है, ये बादशाह कहता है कि चलो या फिर कहता है नहीं। जैसे सही मुस्लिम की रिवायत है, अल आइन तज़नी वज़नाहा अल बसर वल यद तज़नी वज़नाहा अल बत्शु। ठीक है, लंबी हदीस है, फिर आखिर में आपसे सल्लम कहते हैं वल क़ल्ब युसद्दिकु ज़ालिका औ युकज़्ज़िबु। आंख बदकारी करता है, हाथ बदकारी करता है, हाथ का बदकारी करना है पकड़ना है, आंख का क्या देखना है, कान का सुनना है, फिर आपने कहा है कि वल क़ल्ब युसद्दिकु ज़ालिका, आखिर में दिल उसकी तस्दीक करता है या मना करता है, नहीं करना, खलास। ठीक है, तो आखिरी फैसला दिल का होता है, ये मुशीर होते हैं, ये सारे जो है ना दिल में जो है ना जो आपकी बातें सुन रहे होते हैं, यार करूं नहीं करूं, जाऊं नहीं जाऊं, ये सारी बातें हो रही होती है बीच में, फिर आखिरी फैसला दिल करता है भले ही मुझे करना है। फैसला दिल ने लेना है, जब दिल फैसला कर देना तो फिर आपके आजा खुद चलते हैं। जब तक दिल फैसला नहीं करता तब तक आप कुछ नहीं कर सकते, और नियत जो है वो दिल में। ठीक है सर, बुराई का जो ख्याल आता है वो दिमाग पे आता है, और दिल का काम है कि वो एक्सेप्ट करे या करेगा या मना करे। जी दिमाग थोड़ा सा ख्याल पे दिमाग। एक सवाल पूछना है जी, बोलिए। अभी जैसे आपने करीम का बताया कि करीम शैतान होता है, तो मैंने ये भी सुना है कि जैसे जब हम नेकी करते तो वो जो है वो स्ट्रॉन्ग हो जाता है, वो आपको नेकी की तरफ दावत देता है, और जब हमारा जो है वो
हमारी जो बुराई की तरफ हमारी ज्यादा नफ्स होती है, तो फिर वो करीम जो है वो बुराई की तरफ हमारा मतलब वो चीज बुराई वाला करीम हमारा जीत जाता है। तो क्या दो करीम होती है? नहीं, अभी तो आपने शैतान कहा था, शैतान होता है। देखे करीन, करीन जो लफ्ज करीन है अरबी, उसके माना है साथी। वो शैतान जो आपके साथ हमेशा रहता है, इसलिए इसको करीन कहा जाता है। ठीक है जी, उसकी जिम्मेदारी क्या है? वो आपको बुराई की तरफ और बुराई को कायल करना है। उसकी एक टीम है, जाहिर सी बात है वो अकल से उसका लिंक नहीं होगा, उसका लिंक होगा नफ्स अम्मारे के साथ। ये दोनों मिलके आपको उकसाएंगे, आपको कायल करेंगे। वो कभी आपके सामने नहीं आके कहेगा यार ये बुराई कर लो, नहीं। उसके एक सिस्टम है, वो वसवसे डालें, कुछ भी वो करें, मैसेज भेजें, वो आपको कायल करेंगे किसी ना किसी तरह। ठीक है, तो इन दोनों में फर्क जो मैंने कहा है कि नफ्स अम्मारा जो वो कंडीशन है जिसमें आप होते हो अच्छाई या बुराई के करने में। इस अच्छाई और बुराई के करने में किसका ज्यादा काम है? बुराई करने में आपको उकसाने वाला ज्यादा कौन है? करीन है जो आता है नफ्स अम्मारा की तरफ। कि जब शैतान अपना काम कर जाता है तो आपको कोई ना कोई एक कंडीशन में जरूर डाल के छोड़ता है। या तो आपको नफ्स अम्मारा के कंडीशन में डालता है, या तो फिर वो हार जाता है, आप कंडीशन किस में छोड़ता है? लवामा में या फिर मुतमइन्ना में। Am I clear? बिल्कुल। कभी भी आपको अच्छाई का हुक्म नहीं देगा, बल्कि इस रिवायत में भी अइम्मा का इख्तलाफ रहा है कि जो इल्ला अन्नानी आनानिल्लाहु फअस्लम, इसकी दो दो किरातें हैं। फअस्लमा, अगर फअस्लमा की किरात पढ़ते हैं तो इसका तफसीर उलमाओं ने किया है कि वो मुसलमान हो गया। ठीक है, दूसरी किरात है इल्ला अन्नानी आनानिल्लाहु फअस्लम, यानी अकूनु सलीमन मिन अज़ियतिही, मैं उसकी अज़ियत से महफूज रहता हूं। तो कभी भी वो बुराई का हुक्म अच्छाई का हुक्म दे ही नहीं सकता। शैतान हो और आपको अच्छाई का हुक्म दे, ऐसे नहीं हो सकता। लेकिन हाँ, एक सूरत में हो सकता है। शैतान आपको अच्छाई का हुक्म तब देगा जब उसको 100% यकीन है कि इस अच्छाई में मुझको आप बाद में कोई ऐसी बुराई करेंगे जिसमें उसको फायदा होगा, तो आपको अच्छाई की तरफ जरूर उकसाएगा। मैं दोबारा एक मिनट में उसकी वजाहत कर दूं। शैतान आपको अच्छाई की तरफ हमादा कर सकता है और आपको उसकी तरफ उकसाएगा, इस बिना पर जब उसको यकीन हो कि इस अच्छाई में आप बाद में कोई ऐसी बुराई करेंगे जिसमें उसको डबल फायदा होगा। हाँ बिल्कुल, मैं आपको जवाब दे देता हूं। मैं उस्ताद हूं ना, मुझे अंदाज़ है। एक तालिबिल मैं, वो कोने में बैठा हुआ है, सोता है हर रोज। हम कहते हैं 2+2, वो ये जवाब दे देता है। वो उठता हुआ कहता है 2+2 22। ठीक है, बस मिसाल दे दी है। अब इम्तिहान के तरह के टाइम आता है, मैं कहता हूँ यार ये तालिबिल जरूर फेल होगा। इम्तिहान हुआ नहीं, किस बिना पर मैंने कहा है? उसी की तरफ मैं आ रहा हूं, उसी तरफ मैं आ रहा हूं। कई मिसालें मैं आपको देख सकता हूं। एक शख्स बैठा हुआ है एक दरख्त के टहनी पर और उसको नीचे से काट रहा है। मेरी गुजर होती है, मैं कहता हूँ ये बंदा जरूर गिरेगा। तुम कहते हो भाई तुम्हें गायब कहले में, ये तो देखता रहे भाई गिरेगा। मैं आ रहा हूं ना भाई, सब्र तो करो। मैं किस यकीन के बिना पर कह रहा हूं कि ये गिरेगा, और कसम भी खा लेता हूं और दो मिनट बाद वो बंदा गिर जाता है। ठीक है, अब आप पूछेंगे कि शैतान को कैसे पता चलता है? शैतान इतने देर से हमारे साथ, हम पर काम कर रहा है, सैकड़ों हजारों साल हो गए, और उसको इतना एक्सपीरियंस है, इतना एक्सपीरियंस है, आपको अंदाजा नहीं है। तो उसको यकीन है कि मैं आपको एक दूसरे मिसाल देता हूं। नमाज पढ़ते हैं आप ज्यादातर, क्या इंजीनियर है, कारपेंटर है, क्या
कारोबारी है, कोई बात नहीं, आप कारोबारी है, तो आपका जहन, आपकी जहनियत क्या है? कारोबार एक्सपोज प्लस माइनस क्या बोलते हैं, इनपुट एक्सपोर्ट, यही है। शैतान मेरे जहन में जब भी मैं नमाज पढ़ूंगा ना, वो एक्सपोर्ट इंपोर्ट ये प्लस माइनस कभी नहीं लाएगा। मैं हूं ही नहीं ऐसा। अल्लाह अकबर। यार इस रिवायत को इमाम बुखारी ने तो कभी आपके जहन में इमाम बुखारी कुतैब इब्न सईद आपके जहन में आएगा? मोहम्मद इब्न शुएब इब्न अनाबी अन जद्दी कभी आएगा आपके जहन में? सुनन दारमी सुनन बैहकी, यार ये रिवायत मुसनद बज़ार में भी है और इस ये रिवायत सही अलजामे में भी है, इमाम सुयूती ने इसको अपने अलजामे में बयान कर, कभी आएगा? नहीं आएगा। उसको पता यार इसमें तुम्हारा जहन जाएगा ही नहीं, तो वो मेरे जहन में लाएगा। रब्बुल आलमीन की तफसीर, अल आलमीन जमउल आलम, अल आलम जमउल जमउ व कुल्लु शैइन मा सिवल्लाहु आलम, वल आलमु कसीर फी हादिहि दुनिया, अल जबल आलम वस समा आलम। सारी तफसीर इब्न कसीर में नमाज में कर लूंगा और इधर अत्तहियातु लिल्लाह व सलावातु व तैयबातु कर रहा हूँ खड़े क़याम में। तो उसको तजर्बा है कि किसके साथ क्या डील करना है, कब करना है। उस्ताद मेरे जहन में एक मिसाल आई है इसके, जी कि एक मिसाल ये कि जैसे वो नेकी का हुक्म करने देगा हमें या मशवरा देगा, ताकि हम उसके बाद अपनी खुद पसंदी या गुरूर में मुबतला होके और उसको जाया कर दो, जैसे नमाज पढ़े और अपने आप को बहुत बड़ा नमाजी समझ के दूसरों को कहे मुझे ज्यादा इलम है तुमसे, मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ता हूँ तुम्हें इलम नहीं है, और गुनाह में मुब्तला कर। मैं इनके साथ इसलिए मैं इनको कायल करना चाह रहा था कि शैतान को अंदाजा हो सकता है कि ये शख्स अगर इसको मैं ये भलाई का हुक्म दूंगा उसके बाद ये बुराई जरूर करेगा। मिसाल में अब देने की बारी आई नहीं थी, मैं सिर्फ आपको तमहीदी दर्ज दे रहा था कि ऐसा हो सकता है। जानता नहीं, अपने एक्सपीरियंस से। आप बिजनेस करते हो, आपने जब कारोबार शुरू किया है आपको यकीन था कि आप जिस जगह पर हो पहुंचोगे? तो अगवा करने के कई तरीके हैं, एक तरीका नहीं। आप कारोबार करते हो, कारोबार करने के कई तरीके हैं जिससे आप कमा सकते हो। आप यकीनी तब होते हो जब वो आपको हासिल हो जाता है। मेहनत आप करते हैं ना, एक दुकान में खोलता हूं, हर रोज मैं आता हूं दुकान खोलता हूं, मुझे यकीन होता है कि कस्टमर आएंगे और मैं हिसाब भी कर लेता हूं यार ठीक है कोई बात नहीं, ठीक है। तो इमाम इब्नुल जौज़ी ने लिखा है शैतान के अगवा करने के 6 तरीके हैं, छह दर्जात हैं जिससे वो गुजरता। उन 6 में से ये एक दर्जा है, ये उलमा का है, ये ज्वाला का नहीं है, ये उलमा का है कि एक अच्छे काम बेहतर काम से रोककर आपको उससे अदना काम की तरफ अमादा करता है। ये अच्छी मिसाल है वो भाई की तरफ के, हाँ ये माशाल्लाह आपने मेरी मदद कर दी भाई। तो आपको अच्छे यानी कि मिसाल के तौर पर कुरान पढ़ना अच्छी बात है, ठीक है। अब सजदे में कुरान पढ़ना जायज नहीं है, आपको अच्छे ही का हुक्म दे रहा है ना, कुरान में आप बैठ के सजदे में जो है ना कुरान पढ़ रहे हो, उसको फायदा है या नहीं है? ये अच्छाई का काम दे रहा है ना, तो इस अच्छाई में उसको फायदा है तभी वो आपको दे रहा है। नमाज में आप खड़े होते हो, क़याम में हमें क्या पढ़ना चाहिए? क़िरात। आपको आयतुल कुर्सी पढ़वा कर उसके बाद आपको अत्तहियात पढ़वा रहा है,
اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بھئی درود پڑھنا اچھی بات ہے. اللہ اکبر سبحان رب العظیم کی بجائے آپ کو سورہ فاتحہ پوری پڑھا دی, اچھا ہی کا کام ہے نا. تو اس کو فائدہ ہوا نا, وہی میرا وہی پوائنٹ ہے. شیطان آپ کو کبھی بھی اچھائی کا حکم نہیں دے گا جب تک اس کو پتا نہ ہو کہ اس اچھائی میں اس کو فائدہ ہے. تو وہ غلط آپ کر رہے ہو نا, اس غلطی میں اس کو فائدہ ہے. تاکہ نماز جاتا رہے اور جماعت نکل جائے انشاءاللہ تعالی. تو انشاءاللہ درس کی بات آپ بیٹھ جائیے, میں آپ کو تفصیل سمجھا دیتا ہوں اگر آپ مانے تو. جو ہمارے نئے ساتھی یہاں پر آئے ہیں, میں ان کو ان کے علم میں لے آؤں کہ یہ الحمدللہ ہمارا ہفتے میں چار دن آپ سات بجے سے لے کر نو بجے تک کے المشتاق کا باقاعدہ کورس چل رہا ہے. ہمارے پہلے سیمسٹر مکمل ہونے والا ہے اور اگلا سیمسٹر ستمبر کے مہینے سے انشاءاللہ شروع ہوگا. تو جو ساتھی جوائن کرنا چاہتے ہیں, ابھی ایک سیشن آپ لوگوں نے لیا ماشاء اللہ, اتنے سارے سوال ہمارے ذہن میں تھے. تو اگر باقاعدہ ہم کسی کلاس کا حصہ بنیں گے تو آہستہ آہستہ ہمارے تمام سوالات کے جوابات ہمیں ملنا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. باقی جن کے سوالات رہتے ہیں یا جو چاہتے ہیں کہ مزید اس کتاب کے اوپر بات کی جائے یا اس پر, تو انشاءاللہ وہ ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں. اگر کسی کو اس کے بارے میں مزید اس ٹاپک کے اوپر بات سننی ہے تو ہم 3 گھنٹے کی ورک شاپ, کیونکہ بہت اہم ٹاپک تھا, مجھے پہلے بھی کسی نے بتایا تھا کہ اس پر ہمیں کوئی ورک شاپ چاہیے تاکہ ان چیزوں کو ہم سمجھیں. تو ٹائم کی کمی کی وجہ سے ہم اس کو اس طرح پورا احاطہ نہیں کر سکے, لیکن جتنا ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں ہمارے لیے برکت ڈالے. نیچے ہال میں نیچے انشاءاللہ نماز کا اہتمام آپ کر لیں, نیچے انشاءاللہ ہال میں نماز کا اہتمام کیا جائے گا. جیس کے لیے تو آپ سے دا پرفیکٹ بریک کے نام سے, جس میں آپ کے سوالات ہوتے ہیں کہ اسلام میں تو ہر چیز حرام ہے, ہم کوئی تفریح کریں ہم دین پہ آئیں گے تو سب کچھ رک جائے گا, کیا یہ بھی حرام ہے وہ بھی حرام ہے. تو جو بھی آپ کے سوالات حرام حلال سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں, خاص طور پہ انٹرٹینمنٹ اور اسپورٹس اور میوزک اور یہ ساری چیزیں آپ کے ذہنوں میں سوالات گھوم رہے ہوتے ہیں, تو یقیناً ان سوالات کے جواب آپ کو یا تو آپ خود جا کے کسی عالم سے جا کے سوالات کر لیں, یا دوسرا حل ہے کہ آپ اس ورک شاپ میں آ جائیں. تو یہ زیادہ آسان ہے کہ ایک ہی دفعہ میں آپ کے سارے سوالات کے جوابات آپ کو مل جائیں گے انشاءاللہ. اس کے چارجز ظہیر 800 ہیں آج کے لیے 800 ہے. ہماری رجسٹریشن ٹیم کے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ.